मैं हूं उषा खान। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। कैनेडियन वजीर आजम का तैयारा एक बार फिर खराबी का शिकार। जस्टिन ट्रूडो और उनके खानदान की मदद के लिए एक चैलेंजर तैयारा जमैका भेजा गया। DND का कहना है कि एक तैयारा बैकअप के तौर पर इलाके में दस्तियाब रहा। टोरंटो पुलिस चीफ ने फलस्तीन के हामी मुजाहरीन को कॉफी देने पर माफी मांग ली। पुलिस चीफ का कहना था कि यहूदियों की हिफाजत को यकीनी बनाएंगे। एक पुलिस अफसर की फलस्तीन के हामी मुजाहरीन को कॉफी देने की वीडियो वायरल हुई थी। गजा में जंग बंदी के लिए जनूबी अफ्रीका की कानूनी जंग। कनाडा पर दबाव बढ़ गया। जनूबी अफ्रीका आलमी अदालत इंसाफ में मुकदमा दायर करेगा। इसराइल पर नस्ल कुशी कन्वेंशन के तहत जिम्मेदारियों की खिलाफ वर्जी का इल्जाम लगाया जा रहा है। दौरान परवाज खिड़की उड़ने के बाद बोइंग 737 MAX 9 तैयारे ग्राउंड करने का फैसला। अमरीकी एयरलाइन रेगुलेटर का तैयारों का जायजा लेने का फैसला। जायजे के दौरान दुनिया भर में 171 तैयारे मुतासर होंगे। हेडलाइंस आपने जानी और अब शामिल करेंगे खबरों की तफसील। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. क्या आप कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप लेना चाहते हैं या कनाडा में स्टडी करना चाहते हैं? लाइटो इमिग्रेशन न सिर्फ आपको कनाडा की इमिग्रेशन और सिटीजनशिप दिलवाने में आपकी मदद कर सकते हैं, बल्कि आपको कनाडा में सेटल और इन्वेस्ट करने के रास्ते भी सुझा सकते हैं। Laito Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Laito Immigration. Welcome back. Canadian وزیر اعظم کا طیارہ ایک بار پھر خرابی کا شکار ہو گیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ Canadian وزیر اعظم کا طیارہ ایک بار پھر خرابی کا شکار ہو گیا۔ جمیکا میں خاندانی تعطیلات کے دوران ان کا طیارہ خراب ہونے کے بعد وزیر اعظم دوسری بار ہے، یہ مہینوں کے دوران دوسرا واقعہ ہے۔ ڈپارٹمنٹ آف نیشنل ڈیفنس کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو اور ان کے خاندان کی مدد کے لیے ایک چیلنجر طیارہ اس ہفتے جمیکا بھیجا گیا تھا، جو 26 دسمبر کو کیریبین ملک پہنچے تھے۔ کینیڈا کے وفاقی محکمے کے ترجمان آندرے این پولن نے ایک بیان میں لکھا، وزیر اعظم کی روانگی کی تاریخ سے قبل 2 جنوری کو طیارے کے معائنے کے دوران CC-144 پر دیکھ بھال کا مسئلہ دریافت ہوا تھا۔ DND کا کہنا ہے کہ دوسرے طیارے میں ایک مینٹیننس ٹیم بھی شامل تھی۔ پولن نے مزید کہا، اس کے بعد ایک مینٹیننس ٹیم اور ہوائی جہاز کو روانہ کیا گیا اور 3 جنوری کو ہوائی جہاز کو سروس کے لیے واپس کر دیا گیا۔ اگر ضروری ہو تو ہوائی جہاز بیک اپ کے طور پر علاقے میں موجود رہا اور وزیر اعظم اصل طیارے پر واپس آنے کے قابل تھے۔ ٹروڈو 26 دسمبر کو صوفی گریگور ٹروڈو سمیت اپنے قریبی خاندان کے ساتھ تعطیلات کے لیے جمیکا روانہ ہوئے۔ وہ ہمیشہ 4 جنوری کو واپس آنے والا تھا۔ ٹورنٹو کے پولیس چیف گزشتہ ہفتے کے آخر میں شمالی ٹورنٹو میں ہونے والے ایک مظاہرے کے دوران اپنے ایک افسر کی حرکت پر معافی مانگ رہے ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو کے پولیس چیف گزشتہ ہفتے کے آخر میں شمالی ٹورنٹو کے ایک پل پر ہونے والے ایک مظاہرے کے دوران اپنے ایک افسر کی حرکت پر معافی مانگ رہے ہیں۔ ٹورنٹو پولیس چیف نے معافی مانگی، ویڈیو کے بعد نظر ثانی کا حکم دیا، جس میں افسر فلسطینی حامی مظاہرین کو کافی پہنچا رہا ہے۔ چیف مائرون ڈینکیو نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے ہفتے کے روز جو کچھ ہوا اس کا مکمل جائزہ لینے کا حکم دیا ہے، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ آپریشنز کی انتہائی مؤثر منصوبہ بندی اور جوابات موجود ہیں۔ ڈیمکیو نے کہا، 1 گھنٹے تک جاری رہنے والے مظاہرے کے دوران ایونیو روڈ پل پر افسران اور ایک شخص کے درمیان ایک خاص بات چیت کے بارے میں سوالات اٹھائے گئے ہیں۔ مقصد جو بھی ہو، اس کا اثر تشویش اور الجھن کا باعث بنا ہے اور اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں۔ یہ پل جو ٹورنٹو میں یہودی کمیونٹی کے مرکز میں واقع ہے، 7 اکتوبر سے کئی مظاہروں کی جگہ بنا ہوا ہے۔ پولیس چیف کا کہنا تھا کہ ہم ان میں سے بہت سے مظاہروں کی وجہ سے ہونے والی رکاوٹ اور حفاظت کے بارے میں تشویش کو سمجھتے ہیں، اور جب قوانین ٹوٹ جاتے ہیں تو ہم اپنے شہر کے محفوظ ہونے کو یقینی بنانے کے لیے مداخلت کریں گے۔ ٹورنٹو کے وکیل اور آزاد صحافی کیریما سات کی طرف سے ایکس پر ایک ویڈیو پوسٹ کی گئی، جس میں ٹورنٹو کا ایک پولیس افسر مظاہرین میں سے ایک کو کافی اور ڈونٹس پہنچا رہا ہے،
जब वीडियो लेने वाले फर्ज से पूछगछ की गई तो मुजाहरीन ने वजाहत की कि कॉफ़ी उनके लिए किसी और ने खरीदी थी, जिसे पुलिस के बंद करने के बाद पुल तक रसाई से इनकार कर दिया गया था। इस वीडियो ने गुस्से और तशवीश को जन्म दिया है कि क्यों अफसरान सड़क पर अपने कब्जे में मुजाहरीन की मदद करते नजर आते हैं, ख़ास तौर पर जब सीनियर पुलिस हुकाम ने कई हफ्ते कबल ये वाज़ेह किया था कि लोगों को एहतजाज करने का हक है, बाज़ इकदामात को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। डैमक्यो ने कहा कि 7 अक्टूबर से पुलिस ने शहर भर में तकरीबन 300 मुजाहरों का इंतजाम किया है, जिनमें कई दर्जन से लेकर 25,000 से ज्यादा अफराद शामिल हैं। उन्होंने कहा कि पुलिस मुस्तकबिल के लिए हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए यहूदी बिरादियों में मजबूत मौजूदगी बरकरार रखेगी। जनूबी इसराइल पर हमास के हमले में मासूम शहरियों की हलाकत के 3 माह से ज्यादा अरसे के बाद आलमी अदालत में इस हफ्ते के आखिर में एक नई कानूनी जंग लड़ी जाएगी। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। गाजा में जंगबंदी के लिए जनूबी अफ्रीका की कानूनी जंग की हिमायत के लिए कनाडा पर दबाव बढ़ रहा है। जनूबी इसराइल पर हमास के हमले में मासूम शहरियों की हलाकत के 3 माह से ज्यादा अरसे के बाद आलमी अदालत में इस हफ्ते के आखिर में एक नई कानूनी जंग लड़ी जाएगी, जिससे गजा में एक वहशियाना जंग शुरू हो गई है, जहां इसराइल ने अजम जाहिर किया था हमास को ख़त्म करना है। जनूबी अफ्रीका इसराइल पर नस्ल कुशी कन्वेंशन के तहत जिम्मेदारियों के खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम लगा रहा है और वो बैन अल-अक़वामी अदालत इंसाफ से फौरी हुक्म का मुतालबा कर रहा है कि वो गजा में फ़लस्तीनी आवाम के खिलाफ नस्ल कुशी की कार्रवाइयों को फौरी तौर पर रोके। अपने मुकदमे में जनूबी अफ्रीका ICJ से गासिब रियासत इसराइल के लिए गजा में और उसके खिलाफ अपनी फौजी कार्रवाइयों को फौरी तौर पर मुअत्तल करने के लिए आर्जी हुक्म की दरख्वास्त कर रहा है। बैन अल-अक़वामी कानून के माहरीन का कहना है कि ये केस नस्ल कुशी के इरादे को साबित करने की शराइत पर पूरा नहीं उतर सकता, लेकिन इसराइल पर अपनी जंग खत्म करने के लिए मजीद दबाव डालेगा। नस्ल कुशी कन्वेंशन की कनाडा और अमरीका समेत 153 ममालिक ने तौसीक की है। इसराइल बैन अल-अक़वामी माहदे का भी दस्तखत कनंदा है और 11 और 12 जनवरी को दी हैग नेदरलैंड्स में होने वाली समातों में इल्जामात के खिलाफ अपना दिफा करेगा। माहरीन का कहना है कि जनूबी अफ्रीका का मामला बुनियादी है और इसराइल के अपने दिफा के हक पर होने वाली बहस पर बहुत ज्यादा असर पड़ेगा। नस्ल कुशी कन्वेंशन को अक्वामे मुतहदा ने 1948 में बुनियादी तौर पर हॉलोकास्ट के जवाब में अपनाया था। अमरीकी एयरलाइन रेगुलेटर ने बोइंग 737 MAX 9 के मुतअद्दिद तैयारों को ग्राउंड करने का हुक्म दे दिया। अमरीकी एयरलाइन रेगुलेटर ने बोइंग 737 MAX 9 के मुतादित तैयारों को ग्राउंड करने का हुक्म दे दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक चंद रोज कबल दौरान परवाज तैयारे की खिड़की उड़ने के वाक़े के बाद अमरीकी एयरलाइन रेगुलेटर ने तैयारों का जायजा लेने का फैसला किया। जायजे के दौरान दुनिया भर में 171 तैयारे मुतासर होंगे, कार्रवाई में काफी वक्त भी लग सकता है। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज़ अलास्का एयरलाइन के तैयारे का कुछ हिस्सा फिजा में उड़ गया था, जिसके बाद तैयारे ने हंगामी लैंडिंग की। तैयारे में अमले समेत 177 अफराद सवार थे। बोइंग अब तक दुनिया भर में मैक्स 218 के 9 तैयारे फराहम कर चुका है। टैक टीवी के पाकिस्तानी स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी।